नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे बरसात के मौसम में सेहत की पूरी देखभाल कैसे करें। घरेलू उपाय, खान पान, परहेज, सावधानियाँ व पूरी जानकारी। बरसात का मौसम जहाँ एक तरफ हरियाली, ठंडक और ताजगी लाता है, वहीं दूसरी ओर यह मौसम कई तरह की बीमारियां भी साथ लाता है। अगर आपने जरा सी लापरवाही की तो सर्दी जुकाम से लेकर स्किन इन्फेक्शन, पाचन की दिक्कतें और वायरल फीवर तक आपको परेशान कर सकते हैं। ये बारिश सिर्फ पानी नहीं लाती, ये सुकून, खुशबू और ठंडी राहत लेकर आती है और साथ ही कई तरह के बीमारी भी। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे बरसात में किन बीमारियों से बचना जरूरी है, कौन से घरेलू और आयुर्वेदिक उपाय आपकी सुरक्षा कर सकते हैं, क्या खाएं और किन चीज़ों से बचें, त्वचा, बाल और शरीर की सफाई कैसे रखें और बहुत कुछ। वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि इसमें एक भी जानकारी मिस हो गई तो हो सकता है आपको बरसात भारी पड़ जाए। तो आइए जानते हैं बरसात में होने वाली आम समस्याएं। बरसात के मौसम में नमी बढ़ जाती है, वातावरण में गंदगी और बैक्टीरिया ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं, जिससे कई बीमारियां और समस्याएं आम हो जाती है। कपड़े और बाल देर तक गीले रहने से सर्दी, खांसी और जुकाम हो जाता है। साथ ही किसी संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने से भी ये बीमारियां हो जाती है। हवा में नमी बढ़ जाने के कारण फंगल इन्फेक्शन, स्किन एलर्जी और वायरल इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है। गंदे पानी से मच्छर पनपते हैं, जिससे डेंगू, मलेरिया जैसे फैलने वाले रोग होते हैं। बासी या दूषित खाना, सड़क किनारे का खाना, नमी में बैक्टीरिया बढ़ जाते हैं, जिससे पेट खराब, उल्टी, गैस, दस्त, फूड पॉइजनिंग हो सकते हैं। बरसात में बहुत देर तक बाल गीले रहने से स्कैल्प में फंगल इन्फेक्शन, गंदगी और धूल बैठ जाती है, जिससे सर्दी, खांसी और जुकाम और बाल झड़ने की समस्या शुरू हो जाती है। आइए जानते हैं इन बीमारियों के लिए घरेलू आयुर्वेदिक नुस्खे। सर्दी खांसी के लिए अदरक तुलसी का काढ़ा लें। 1 गिलास पानी में 5 तुलसी पत्ते, आधा चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, 2 लौंग और थोड़ा सा काला नमक डालकर उबालें। इसे दिन में 2 बार पिए, सुबह खाली पेट और रात को सोने से पहले। इसे लेने से सर्दी खांसी में राहत मिलेगी। हल्दी वाला दूध। गरम दूध में आधा चम्मच हल्दी और थोड़ा सा शहद डालें। हल्दी वाला गरम दूध रात को पीने से इन्फेक्शन से बचाव होता है। यह इम्यूनिटी बढ़ाने और खांसी में बहुत फायदेमंद है। पेट की गैस और अपच के लिए अजवाइन और काला नमक ले। 1 चम्मच अजवाइन में थोड़ा सा काला नमक मिलाएं और गुनगुने पानी के साथ ले। यह पेट दर्द और गैस के लिए अचूक नुस्खा है। हींग का पानी। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चुटकी हींग और 1 चम्मच नींबू का रस मिलाएं। इसे भोजन के बाद लेने से पाचन शक्ति बढ़ती है और गैस नहीं बनती। जोड़ों का दर्द के लिए लहसुन का तेल बहुत ही फायदेमंद है। सरसों के तेल में लहसुन की कलियां भून ले और ठंडा करके जोड़ों पर मालिश करें। इससे दर्द और सूजन में राहत मिलती है। मेथी पाउडर और शहद। आधा चम्मच मेथी पाउडर को शहद के साथ मिलाकर सुबह ले। यह पुराने जोड़ों के दर्द में बेहद असरकारक है। बालों के झड़ने के लिए आंवला, रीठा, शिकाकाई का शैम्पू बनाएं। इन तीनों को पानी में भिगोकर उबालें, छानकर इस्तेमाल करें। यह बालों की मजबूती और चमक देता है। मेथी दाने का लेप। रात भर भिगोया हुआ मेथी दाना पीसकर सिर में लगाएं। यह लेप बाल का झड़ना रोकता है और डैंड्रफ हटाता है। त्वचा रोग, खुजली, फंगल इन्फेक्शन दूर करने के लिए नीम पानी से स्नान करें। नीम की पत्तियों को पानी में उबालें और उस पानी से नहाएं। इससे स्किन एलर्जी, दाने और खुजली में राहत मिलेगी। कपूर और नारियल तेल। इन दोनों को मिलाकर रैशेज या फंगल एरिया पर लगाएं।
यह एक रामबाण उपाय है। इससे त्वचा पर ठंडक और संक्रमण से सुरक्षा मिलेगी। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए गिलोय का रस ले। 10 से 15 ml गिलोय रस सुबह खाली पेट ले। यह सर्दी, खांसी, बुखार और वायरस से बचाता है। 7 से 8 घंटे की भरपूर नींद ले। खाली पेट गर्म पानी में शहद डालकर पिए। फलों में सेब, अनार और पपीता खाए। अंकुरित चना, मूंग और सूखे मेवे, भीगे हुए बादाम, किशमिश खाए। इन चीजों को अपनाकर आप बरसात में होने वाले संक्रमण से लड़ सकते हैं। साथ ही त्रिफला चूर्ण ले। रात को सोने से पहले गुनगुने पानी के साथ इसे ले। यह आंतें साफ करता है और प्रतिरक्षा शक्ति बढ़ाता है। मानसिक शांति, अनिद्रा के लिए ब्राह्मी रस या कैप्सूल ले। ब्राह्मी मस्तिष्क को शांत करती है और याददाश्त बढ़ाती है। इसे डॉक्टर की सलाह से ही ले। गर्म दूध और जायफल पाउडर रात को सोने से पहले पीने से नींद अच्छी आती है। अब जानते हैं त्वचा और बालों की देखभाल कैसे करें। त्वचा की देखभाल के लिए रोज स्नान करें, स्किन को ड्राई रखें, नीम का पाउडर या मुल्तानी मिट्टी लगाएं। स्किन इन्फेक्शन हो तो डॉक्टर से सलाह ले। बालों का ध्यान कैसे रखें, आइए जानते हैं। गीले बालों को तुरंत सुखाएं। हफ्ते में एक बार आंवला, रीठा, शिकाकाई का पैक लगाएं। मच्छरों से बचाव कैसे करें। मच्छरदानी या रिपेलमेंट का उपयोग करें। खिड़कियों में जाली लगवाएं। घर के पास पानी जमा न होने दें। नीम का धुआं मच्छर भगाने में कारगर है। आइए जानते हैं बरसात में खान पान कैसा हो। आपका खान पान ही आपकी सबसे बड़ी सुरक्षा है। बरसात के खान पान के नियम। क्या खाएं? हल्का सुपाच्य और ताजा खाना। उबली सब्जियां, लौकी, तुरई, गाजर खाएं। अदरक, तुलसी, हल्दी का सेवन जरूर करें। गर्म पानी में सौंफ डालकर पीना फायदेमंद होता है। छाछ या मट्ठा दिन में एक बार जरूर पिए। नींबू पानी या हल्दी का दूध ले। किन चीजों से बचें? तली भुनी चीजें, सड़क किनारे का खाना, कच्चा सलाद, दही रात में न खाएं। बासी खाना और फ्रिज का पानी न पिए। बरसात में परहेज और सावधानियां। कपड़ों में सावधानी। हल्के सूती कपड़े पहने जो जल्दी सूख जाए। भीगे कपड़ों में ज्यादा देर न रहे। गीले जूते या चप्पल से संक्रमण फैल सकता है। सफाई का ध्यान कैसे रखें? नाखून और बाल साफ रखें। नियमित स्नान करें। नीम के पानी या फिटकरी मिले पानी से। टॉयलेट और किचन में हाइजीन बनाए रखें। बरसात के मौसम में पेड़ पौधे हरे हो जाते हैं। नदी तालाब लबालब भर जाते हैं। हवा में ठंडक और नमी आ जाती है। दिन छोटे और रातें लंबी लगने लगती हैं। कभी हल्की फुहारे, कभी तेज मूसलाधार बारिश। ये मौसम कभी छाता बनवाता है, कभी भीगने का मन करता है। बरसात के मौसम में चाय की चुस्की और पकोड़े की थाली का मजा ही कुछ और होता है। दोस्तों के साथ खिड़की के पास बैठना, बारिश को निहारना एक ऐसी सादगी जो दिल को छू जाती है। बरसात का मौसम खूबसूरत जरूर होता है, लेकिन इसमें लापरवाही बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। जैसे हम छाता लेकर बाहर जाते हैं, वैसे ही शरीर को अंदर से भी बचाव की जरूरत होती है। बरसात का मौसम एक तरफ जहां प्रकृति की सबसे खूबसूरत झलक दिखाता है, वही दूसरी ओर हमें सचेत भी करता है। अगर हम थोड़ी सी सावधानी रखें तो ये मौसम हमें बहुत कुछ दे सकता है, जैसे सेहत, सुकून और सौंदर्य। तो दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, ताकि वो भी इस मौसम में स्वस्थ और सुरक्षित रहे। और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सके। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक स्वस्थ रहे, खुश रहे।